हाँ भाइयों, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा ये है टर्बो वेंटो का। इसके अंदर ये मोबाइल लेकिन ये दिक्कत आ रही है, प्ले देख सकते हो आप। ये प्ले से हमें समझ में आता है कि ये टर्बो ख़त्म हो चुका है और हम एक डिस्पोजल का पार्ट लेके टर्बो का डाल रहे हैं। इसके अंदर मैं आपको प्ले चेक कराता हूँ। इसकी जो प्ले है ये इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है। ये डिफरेंस जो है इसके अंदर दोस्तों, ज़्यादातर जो इस टर्बो के ख़राब होने की वजह से जो दिक्कतें आती है कार में, उसके अंदर मेन जो दिक्कत होती है, एक ब्लैक स्मोक आने लगेगा आपके पीछे साइलेंसर वाले साइड से और गाड़ी की पिकअप भी कम हो जाती है। इसके अलावा कार में थोड़ा बहुत मुगलैल खाने के जो इशू आ जाते हैं, इस तरह की कुछ दिक्कतें आने लगती है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों, आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है। देखते हैं आगे क्या होता है। ठीक है, थैंक यू। लाइक करें, सब्सक्राइब करें।